पुलिस आ गई यहाँ तो लगता है 2 ट्रकों का एक्सीडेंट हुआ है। तुम्हें किसने मारा? उठो जल्दी से। अरे मुझे वो बड़ा मॉन्स्टर ट्रक ब्लू कलर वाला मार गया। चलो मैं अभी उसको ढूंढ के लाता हूँ, तुम जाओ। ठीक है अंकल। चलो किसने इसको मारा? अभी मैं उसको पकड़ूंगा और अरेस्ट करके जेल के अंदर कर दूंगा। ये है, पकड़ो इसको। अरे नो, पुलिस आ गई, भागो। पकड़ो पकड़ो इसे, पकड़ो इसे। ये किधर जा रहा है? पकड़ो। अरे रुक जा, तुम्हें वार्निंग है, तुम्हें हम आगे ना है। कैसे है? ये देखो हमारे पास कितने प्यारे प्यारी गाड़ियाँ, ट्रक, मॉन्स्टर ट्रक व्हीकल्स। वाह, ये मॉन्स्टर ट्रक कितना प्यारा है। चलो अब इसको पुलिस कार के लेके चलते हैं। चलो। यहाँ तो बहुत ही रास्ता खराब है, पता नहीं किसने मुझे यहाँ पे लोकेशन दे दी। यहाँ से ऐसे कौन लोग यहाँ पे आते होंगे? यहाँ से भी रोड बनवाना पड़ेगा। अब इसको लेके चलते हैं। वाह, ये कितना प्यारा है। अरे वाह, वाइट रोल ट्रक, वाह कंस्ट्रक्शन व्हीकल। चलो इसको भी लेके चलते हैं। यहाँ तो बहुत ही रास्ता खराब है, चलो इसको लेके चलते हैं। चलो जल्दी निकलो, ये निकल ही रहा। के लिए बड़े रेस्क्यू ट्रक को लेके आना पड़ेगा। चलो फिर उसको लेके आते हैं। चलो तो बैग गियर लेके चलते हैं। भाई ट्रक परेशान मत होना, मैं आ गया हूँ तुम्हारी मदद के लिए। चलो इसको इसके ऊपर रख लेते हैं जल्दी से। वाह, ये तो कितना गंदा हो चुका है। चलो इनको लेके चलते हैं। वाह, चलो चलते हैं, इसको लेके चलते हैं। चलो। ओ, ये कौन से आ गया पानी के अंदर से? चलो मैं बहुत जीत गया। चलो अब चलता हूँ यहाँ से, अब निकलो जल्दी से, पुलिस ना आ जाए। पुलिस आ गई यहाँ तो लगता है 2 ट्रकों का एक्सीडेंट हुआ है। तुम्हें किसने मारा? उठो जल्दी से। अरे मुझे वो बड़ा मॉन्स्टर ट्रक ब्लू कलर वाला मार गया। चलो मैं अभी उसको ढूंढ के लाता हूँ, तुम जाओ। ठीक है अंकल। चलो किसने इसको मारा? अभी मैं उसको पकड़ूंगा और अरेस्ट करके जेल के अंदर कर दूंगा। अरे ये है, पकड़ो इसको। अरे नो, पुलिस आ गई, भागो। पकड़ो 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 इसे। ये किधर जा रहा है? पकड़ो। अरे रुक जा, तुम्हें वार्निंग है, तुम्हें हम आगे ना है, आगे है। और ये क्या? अरे ये क्या हुआ? मुझसे ब्रेक नहीं लगी, वो तो नीचे नदी में गिर गया। इसको देखता हूँ क्या हुआ है। अरे अरे ये तो भाग रहा है, इसको पकड़ो कोई। इसको मैंने सीधा किया तो ये भाग गया है। अरे ये किधर चला गया? आज ये फिर हमारे हाथ से निकला। शिट, देखता हूँ नीचे जाके ये कहीं मिल जाए तो। पानी के अंदर से जाता हूँ ताकि इसको पता न चले मैं आया हूँ। अरे ये तो वो सामने खड़ा है, इसको यहाँ से पकड़ता हूँ जल्दी से जाके। अरे पकड़ लिया तुमने हमें। अरे इसको उल्टा लाए तो। अरेस्ट हिम। बाय किड्स।